उम्मीदों से आंखें भर आई है। नए सदस्य नई खुशियों का पैगाम लाई है। नजर न लग जाए इन खुशियों को, काजल का टीका लगा दो आज, शर्वरी की गोद भर आई है। इस नन्हे से परिवार में अब नन्ही सी कड़ी और जुड़ने वाली है। संगम नदियों का यह पहली भी था, अब छोटी सी नदी फिर जुड़ने वाली है। कहते हैं बांटने से खुशियां बढ़ती है, आज यहाँ खुशियां बांटने आई हूँ। चोरी छुपे सपने में उस नन्ही जान से मिलके भी आई हूँ। राहुल, न जाने कितनी ख्वाहिशों को उमंगों को दिल में दबाए बैठा है, उसकी एक झलक पाने की उम्मीद जगाए बैठा है। बॉय है या गर्ल, लड़का है या लड़की, इस कंफ्यूजन में है, पर पिता बनने की खुशी में मन ही मन शर्माए बैठा है। शर्वरी को तो नन्हे की सुसुपोटी की चिंता अभी से सताने लगी है, पर इस डर को उसने आने की खुशी से मिटाने लगी है। अब थोड़ा सा प्यार शोना से नन्ही सी जान पे शिफ्ट होने वाला है, इस बात से संभल कर खुद को समझाने लगी है। दादा और दादी, नाना और नानी, इनके सब्र और इंतजार की कोई सीमा ही नहीं है। न जाने कब से तैयार बैठे हैं उसको खिलाने नहलाने घुमाने, घोड़ा तो कभी हाथी बनने, यह तो कब से तैयार बैठे हैं। और अब हम भी हक से रानी मौसी सुनने के लिए तैयार बैठे हैं। बुआ की जान तो अभी से इसमें अटकी हुई है, सोचती ना ये दूजा कुछ, मन ही मन भटकी हुई है। नन्ही जान की सलामती के लिए हजारों दुआएं देना चाहती हूँ, उसके लिए आप सभी से ढेर सारा आशीर्वाद भी लेना चाहती हूँ। इस नन्ही फरिश्ते को तो आने से पहले ही दिल से अपनाना चाहती हूँ। बस इन्हीं प्यारी बातों से मेरी बातों को विराम देना चाहती हूँ। मेरी शुभकामनाएं शर्वरी और राहुल के साथ हमेशा है और हमेशा रहेंगी। आपकी अपनी अश्विनी दाबुरकर। धन्यवाद।